हेलो एवरीवन, वेलकम टू एक्सप्लोर फॉर मोर। तो आज हम हमारे गार्डन के लिए कुछ एक्सप्लोर करते हैं। हम इजीली अवेलेबल मटेरियल से गार्डन के लिए कुछ मिनिएचर्स बनाएंगे। लेट्स स्टार्ट विथ अ क्यूट लिटिल हट। उसके लिए आपको चाहिए कार्डबोर्ड के कुछ पीसेस, पेंट, ऑयल या एक्रेलिक, ब्लैक परमानेंट मार्कर, एक आइसक्रीम स्टिक येलो कलर की, ग्रीन पॉइंटेड स्टिक्स, ग्लू गन और मास्किंग टेप। कार्डबोर्ड पीसेस को गिवन मेजरमेंट के अकॉर्डिंग कट करिए और सारे कार्डबोर्ड पीसेस को एक हट की शेप में ग्लू गन की हेल्प से स्टिक करिए। The basic structure of our mini hut is ready. हट के एजेस को मास्किंग टेप, टिश्यू पेपर, न्यूज़पेपर या किसी भी पेपर से कवर करिए। Now it's time to paint. आप कलर्स अपनी चॉइस और अवेलेबिलिटी के अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। एक येलो आइसक्रीम स्टिक को गिवन पैटर्न में कट करिए और परमानेंट मार्कर से वेलकम लिखकर स्टिक करिए। हट के राइट साइड में एक डोर ड्रॉ करके उसे कट करिए। अब हम हट को ब्यूटिफाई करने के लिए कुछ डिटेलिंग करेंगे। ब्लैक मार्कर पेन से बाउंड्रीज और विंडो ड्रॉ करिए और ग्रीन पॉइंटेड स्टिक्स को स्टिक करिए। इससे बहुत नेचुरल और अट्रैक्टिव लुक आएगा। हम डोर को भी किसी डिफरेंट कलर से पेंट करेंगे। नाउ द लास्ट थिंग इज टू ड्रॉ बाउंड्रीज एंड लैच ऑफ द डोर, अ सर्कल एंड ब्रिक पैटर्न ऑन द टॉप। The lovely hut is ready to enhance the look of your balcony. After hut, a family of ladybugs is waiting to enter your balcony. For this, we require Fevicryl molded clay or Shilpkar clay, flat stone or shells, small pieces of wire, paint of red, black and white color. आप लेडी बग्स के लिए फ्लैट स्टोन या शेल्स यूज़ कर सकते हैं या क्ले से एक बॉल बना के उसे भी यूज़ कर सकते हैं। उन सब को रेड कलर से पेंट करिए, ड्राई होने दीजिए। उसके बाद क्ले से लेडी बग्स का हेड बना के पेस्ट करिए। एक वी शेप का वायर लीजिए और दोनों एंड्स को नीचे की तरफ एंटीने के शेप में फोल्ड करिए। अब वायर को क्ले में इंसर्ट करिए और अच्छे से प्रेस करिए। सारे लेडी बग्स के अंदर सिमिलर प्रोसेस रिपीट करिए और आपके लेडी बग्स का स्ट्रक्चर रेडी है। हेड्स को ब्लैक कलर से पेंट करिए और बॉडी में स्मॉल डॉट्स बनाइए। वाइट कलर से बग्स की आईज बनाइए और देखिए ये कितने क्यूट लग रहे हैं। See the cute family of ladybugs in my rose plant. Now it's time to make some mushrooms. For this we require cups cut from eggs carton box, small pieces of pipe or spring or plastic spoons handle, paint colors and glue gun. Eggs के carton box से cups cut करिए। उनका साइज आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं।
कप्स को येलो और ऑरेंज कलर से पेंट करिए। मशरूम की स्टेम के लिए मैंने एक छोटे पाइप का यूज़ किया है। आप कोई स्प्रिंग या प्लास्टिक स्पून का हैंडल भी यूज़ कर सकते हैं। पाइप को कप्स के अंदर ग्लू गन से प्रॉपर्ली फिक्स करिए। मशरूम कप्स पे वाइट डॉट्स बनाइए और मशरूम स्टेम को भी वाइट पेंट करिए। मशरूम्स आर लुकिंग सो प्रिटी। अब हम क्ले, पेंट, ग्लू गन, आर्टिफिशियल फेदर्स और ब्लैक एंड गोल्डन ग्लास लाइनर से एक बर्ड बनाएंगे। क्ले को बर्ड का शेप दीजिए और ड्राई होने का वेट करिए। फिर उस पे कोई भी ब्राइट कलर का पेंट करिए और कंट्रास्ट कलर के फेदर्स स्टिक करिए। ब्लैक ग्लास लाइनर से उसकी आईज, गोल्डन से उसकी बीक और नेक पे पैटर्न बनाइए। हमारी कलरफुल बर्ड रेडी है। Now, last but not the least, it's time to make a simple bench with ice cream sticks. आइस क्रीम स्टिक को ब्लू पेंट करिए, स्मॉल पार्ट्स में डिवाइड करिए और ग्लू गन से पेस्ट करिए। एक्स्ट्रा पार्ट को सिजर से कट करिए और आपकी गार्डन बेंच रेडी है। These miniatures in my rose pot are just looking awesome, isn't it? In our next video, we will explore some other ways of using these miniatures. So, keep watching.